شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وفي رواية وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. طه، ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى، تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى، الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى، الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اس اللہ کے نام سے ابتدا جس کے ناموں کی کوئی انتہا ہے نہیں، ولو ان ما فی الارض من شجرة اقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله. اس ذات اقدس پر کروڑوں درود و سلام ہو جو تمام جہانوں کے لیے رحمت للعالمین بن کے آئے تھے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگو دوستو عزیز ساتھیو، اللہ تبارک و تعالی نے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث کیا تو اس کا سب سے اہم ترین چیلنج ہی یہی تھا کہ اگر میں اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے پیغمبر نہیں ہوں، تم انکار کرتے ہو، تو اس جیسا قرآن بنا کے لاؤ، اس جیسی کتاب لاؤ. یہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے اتاری ہوئی کتاب ہے اور میں اس کا پیغمبر ہوں. جو وحی مجھے اترتی ہے بغیر کسی رد و بدل کے میں آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں. اگر تم انکاری ہو میری رسالت کے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا گیا کہ پھر اس جیسی کتاب لاؤ. پھر چیلنج میں تھوڑی سی اور تخفیف دی گئی، اس جیسی کتاب نہیں تو کم اس جیسا ایک سورہ لاؤ، دس سورتیں لاؤ. آخری میں کہا کہ اس جیسی کم از کم ایک آیت تو لاؤ، لیکن نہیں لا سکا. جس ٹاپک پر مجھے آپ سے خطاب کرنا ہے، اب فین کون ڈالتے ہیں، لائٹ کون ڈالتے ہیں، اس پہ توجہ دینے کی ضرورت، اتنی دور سے آپ فین لائٹ کون ڈالتے ہیں دیکھنے کے لیے آئے تھے.
वो छोड़ दीजिए, जिम्मेदार लोग हैं, फैन भी डालेंगे, लाइट भी डालेंगे, साउंड भी एडजस्टमेंट होगा वगैरह, वो उनकी अपनी जिम्मेदारियां हैं। आप मेरी तरफ तवज्जा रखें और मजमून को ले जाने की कोशिश करें, अपने जहनों में बिठाने की कोशिश करें। आए गए सुने चले गए, हम तो क्या है, सुन सुन के पहले ही सुननी है, बहुत बेहतरीन सुनते हैं माशाल्लाह, इतना अच्छा सुनते हैं कि क्या है, फौरी तौर पर 10-15 मिनट में जन्नत के माहौल पे पहुंच जाते हैं, सैर गिर करके क्या है बाकायदा। फिर पूरा ख़त्म होने के बाद पूछते हैं कि बयान ख़त्म हो गया? हाँ ख़त्म हो गया। कैसा था? बहुत अच्छा था। क्या बोले? अरे नहीं भाई बहुत अच्छा था। अरे बोले क्या जी, वो तो मालूम नहीं क्या बोले, लेकिन था बहुत अच्छा बयान था। यहाँ तक हमारा मामला होता है। बस बंदे तो मुझे कॉल करके पूछते हैं कि मौलाना मैं आया था जुमा की मजलिस में और बैठा सुना, लेकिन ऐसा सोया कि फिर इमाम मिंबर से उतरे तभी मैं भी जागा, अब मुझे वजू करके नमाज पढ़ना है या ऐसे ही नमाज पढ़ना है? वो आया सोया क्यों? तो ये हमारा क्या है, अपना एक अंदाज है, दीनी महाफिल और दीनी मजालिस को सुनने का एक अपना ही तर्ज है जो बिल्कुल बेअदबाना है। दुनियावी मामलात में हम ऐसे नहीं होते। आपने कभी देखा कोई बिजनेस करते हुए सो गया हो और गाय पैसे लेके खड़ा हुआ हो, सो रहा हो कि भाई उठो भाई पैसा तो ले लो, ऐसा कभी हुआ है? हमने कभी नहीं सोया है। इतना जौक शौर होशियारी होती है कि हर चीज फरक के हम उसको तो आना कि वो एक अदना तरीन मामला है दीन के मुकाबले, लेकिन दुनिया का मामले में जो होशियारी हमारी है, जो समझने की कुव्वत हमारी है, जो कान लगाने की कुव्वत है, जिस तरह हम उसके लिए तैयार होते हैं, अटेंशन होते हैं, दीनी महफिलों में नहीं होते। दीनी महफिलों में हम दूसरों के थे, आप जाइए, आप मैं यहीं रहता हूँ, फैन सुतून टेका वगैरह है, आप जाइए और मैं ज़रा सा क्या है, मुझे पसंद ना आए, बोर लगे, मैं वैसे ही पिछली गली से निकल जाऊंगा, लोगों को पता भी नहीं चलेगा कि मैं आया भी था गया भी था। ऐसे पहले पूरी सेटिंग करके बैठता है, निकलने में कहाँ आसानी हो उसे, वो पहले ये देखता है कि अरे अंदर जाऊंगा तो फंस जाऊंगा, हाँ मुझे चाय के लिए बाहर जाना है, मुझे फोन कॉल अटेंड करने के लिए बाहर जाना है, इस बात से बाहर निकलने का रास्ता कौन सा करीब तर है, वहां बैठूं ताकि निकलने में आसानी हो जाए। तो इस अंदाज से अगर हम दीनी महफिलों को सजाएंगे तो अल्लाह की कसम कहता हूं हमारे अंदर कोई तब्दीली नहीं है। ये तो वो सहाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे ना जी, जिनके बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने मदह की है, तारीफें की हैं, और उनके मजलिसों का हाल क्या है, हदीस के अंदर आता है ऐसे बैठते थे गोया के उनके सरों पर परिंदे बैठे हुए हैं कि हरकत करेंगे तो उड़ जाएंगे। दो माने हैं इसमें, एक यह है कि अगर परिंदा बैठा हुआ है तो आप हरकत करेंगे तो परिंदा उड़ जाएगा, इस तरह हम तन गोश अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ कान लगा के बैठे हुए होते थे। एक माना यह होता था कि परिंदा जब इनके सरों पे बैठता था तो ऐसे महसूस होता इंसान पे नहीं किसी पत्थर पे बैठा हुआ है, क्योंकि हरकत ही नहीं, वो ऐसे बैठे हुए हैं अटेंशन में कि कोई हरकत ही नहीं है, तो परिंदे को समझ ही आती थी कि मैं तो किसी चट्टान पर किसी पत्थर पे बैठा हुआ। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिसें थी जिससे उन्होंने अल्लाह तबारक व तआला के कलाम को सुना, अमल किया और ऐसे बने कि जो किसी हार्वर्ड और अमेरिका की यूनिवर्सिटी में पढ़ के नहीं आए थे, लेकिन उन्हें जब सौंपी गई हुकूमत इख्तदार तो ऐसी हुकूमत की कि आज भी यहाँ के गांधी जी कहने पे मजबूर हुए, हिंदुस्तान आज़ाद होने के बाद तुम कैसी हुकूमत चाहते हो? तो उन्होंने कहा कि मैं अबू बकर व उमर जैसी खिलाफत चाहता हूँ। ये तारीख के अल्फाज हैं, हमने बना के नहीं पेश किया है, सबको मालूम है वो अगर मुसलमान भी नहीं है, लेकिन उन्होंने तारीख का मुताला जिस हैसियत से किया था हमारे अपने मुसलमानों ने नहीं किया। हमको पता नहीं है कि हजरत उमर ने कैसे खिलाफत की थी और किस तरह खिलाफत की थी, उनकी ब्यूटीज क्या थी, हमको क्या पता है। गैर मुस्लिमों ने इस्लाम पर जितना रिसर्च किया और जितना जाना, हम मुसलमान नहीं जानते। वजह यह है कि हमारी अपनी काहली, हमारी अपनी सुस्ती, हमारी अपनी बेगैरती, दीन से हमीयत नाम की कोई चीज़ नहीं है।
बस जैसे आया जो आया चलो बस एक रस्मन जमा होना है, सुनना है, चले जाने, और क्या करना है। कोई इस नीयत से भी बैठे कि मुझे कुछ बनना है, तब्दील होना है, और यहाँ से मुझे तब्दील होके उठना है, अल्लाह और इसके रसूल की जो बातें मैं इसमें सुनता हूँ मैं इस पर अमल करने की नीयत से बैठा हूँ। कितने लोगों ने बिन नीयत ऐसे बैठे हैं, बैठने वालों में बताओ मुझे। अगर नीयत नहीं किए अभी भी कर लो, नीयतों पर ही तो सवाब है। हाँ, पूरा सवाब का दारो मदार तो नीयत पे है। इन्नमल आमालु बिन्नियात व इन्नमा लिकुल इमरीन मानवा, हर शख्स के लिए वही है जो उसने उसकी जितनी नीयत की। आप बैठने से पहले या अभी भी नीयत कर लें कि अल्लाह मुझे नेक तौफीक दे, जो सुनो उस पर मैं अमल करने की नीयत से बैठा हूं। अगर अमल में कोताही भी हुई लेकिन जिस नीयत से आपने बैठे उसका सवाब जरूर मिलेगा। ऐसे ही बैठेंगे तो उसका सवाब कुछ और मिलेगा। हाँ, एक बंदा रात को सो रहा है, सोते वक्त नीयत है अल्लाह मैं उठूं नमाज तहज्जुद पढ़ूंगा, उसे तहज्जुद पढ़ने का सवाब मिलता है खा वो उठे या ना उठे। बिन नीयत अगर वो कर लिया कि मैं उठूंगा तो जरूर भी जरूर तहज्जुद पढ़ूंगा। और एक बंदा आधी नींद सोता है कि बिल्कुल नॉर्मल जिस तरह सोना है, ना दुआ है ना कुछ है, आया पड़ा सो गया, उसके लिए कोई सवाब नहीं, नीयतों पर सवाब। इसीलिए असलाफ का बड़ा प्यारा कौल है, आवाम की इबादतें भी आदत बन जाती हैं, उलमा की आवाम की इबादतें भी आदत बन जाती हैं, उलमा की आदतें भी इबादत बन जाती हैं। आवाम इबादतें भी अगर बिन नीयत ना करें ना जी, वो आदत है। आप गए गुसल कर लिया, नीयत तो नहीं थी। एक बंदा गुसल कर रहा है बिन नीयत के, मुझे पाकी हासिल करना है और इसके जरिए से मुझे नमाज पढ़नी है, ये नीयत इबादा, बिला नीयत आदा। वही एक आलिम है, जानता है नीयत की क्या फजीलत है, और बिन नीयत वो सोता भी है, इबादा आदत नहीं है वो। तो हमारी नीयतों की इस्लाह होनी चाहिए। अच्छा, क्या कह रहा था मैं, जरा सुनने का भी टेस्ट हो जाए आखिर कहाँ पहुंचा था, कहाँ से बात निकली थी। क्या मुझे सब सुनने हैं तो सवाना सब कुछ नहीं है, मालूम होता सामने बैठता है ना, मैं दरवाजे पे बैठता था, है ना जी। किस टॉपिक पर गुफ्तगू हो रही थी असल में जी? जी हाँ, ज़रा वहाँ तक पहुँचे हैं आप, माशाल्लाह। अच्छा नाश्ता किए थे ना? हाँ, कम से कम तो पहुँचे हैं एक हद तक। तो बताने का मकसूद ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत को चैलेंज जो बनाया ना जी, वो खुद कुरान ही था। इस कुरान को तुम अगर लाओ तो हम भी मान लेते हैं, अगर तुम इस जैसा कलाम ना ला सको तो याद रखो फिर तो ये अल्लाह का कलाम है। सबसे पहली तासीर ही यही है, जैसा कि अभी ऐलान हुआ कि तासीर कुरान और हुकूक कुरान। मैं हुकूक पर जाने से पहले आपको तासीर के एतबार से वो तमाम चीज़ें जो कुरान और कलामुल्लाह के अंदर हमें मिलती हैं मुख्तस से मुख्तस करके पेश करने की कोशिश करूंगा, ताकि आपको आगे का हुकूक समझ, क्योंकि हुकूक उस वक्त इंसान पूरे करता है जब उसकी अहमियत को वह जानता। जब अहमियत को नहीं जानता ना अहमियत को मानता है तो याद रखिए फिर हुकूक को बयान करने के बावजूद भी बंदा क्या नहीं करता, हुकूक की अदायगी नहीं करता। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इस कलामुल्लाह को उतारा और इसकी तासीर के बारे में ये चैलेंज, ओपन चैलेंज रखा। किन के सामने? उनके सामने जिनकी अरबी दानी पर उन लोगों को बड़ा नास था। वो कहते थे कि हम अरब हैं जी, तुम कौन हो? तुम अजम हो। पता है अजम का माना क्या है? अजम का माना है गूंगा, जिसको बोलना ना आता है उसे अरबी में अजम कहते हैं। तो अरब बोलते थे कि दुनिया में किसी को बोलना आता वो हम हैं,
बकिया सब इंसान जो है ना वो अजम है, उनको वो बोलना ही नहीं आता है, वो तो गूंगे हैं। हमारी जुबान, हमारे अंदर जो पुख्तगी है जुबान की, हम जो शायरी करते हैं, हम जिस तरह बातचीत करते हैं, उस तरह कोई दुनिया में नहीं करता। तो हम अरब हैं, दूसरे अजम है, अपनी जुबान दानी पे बड़ा नाज था, इसी वास्ते उनके सालाना बड़े बड़े मुशायरे होते थे, और उसमें जो सबसे बड़ा शायर होता था, जो उस वक्त के लिहाज से पूरे वो शायरे का लीडर बनता, तो उसके सामने तमाम शुआरा उसको बाकायदा सजदा करते थे कि हमने तुम्हें इस साल का शायर करार दिया। और उसकी लिखी हुई शायरी काबतुल्लाह पे लटकाई जाती थी कि देखो ये वो शख्स है जो इस वक्त सबसे बड़ा जुबानदान है, इससे अच्छा जुबान कोई बोलने वाला नहीं है। तो इस तरह अपनी जुबान पर नाज था, तो उन्हीं जुबानदानों के सामने, उन्हें अहले जुबान के सामने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो कि बिल्कुल अनपढ़ थे, पढ़े हुए नहीं थे, लिखना भी नहीं आता था। वमा कुंत तत्लू मिन कबली मिन किताबिन वला तखुत्तुहु बियमीनिक इज़ल लर्ताबल मुबतिलून। अल्लाह तबारक व तआला कुरान में सराहतन इनकार किया है, देखिए आप इससे पहले पढ़ना जानते नहीं थे, वमा कुंत तत्लू मिन कबली मिन किताब, कोई किताब तुमने नहीं पढ़ी थी, वला तखुत्तुहु बियमीनिक, आपने लिखा भी नहीं है कोई, लिखना भी आपको नहीं आता है। अगर लिखना पढ़ना आता तो शायद ये लोग इल्जाम रखते कि आपने क्या है ये कलामुल्लाह किसी दूसरी किताबों से पढ़कर आपने जोड़ लिया हो। इधर लर्ताबल मुब्तलून, बदबख्तो, अगर तुम शक में पढ़ते तो कम से कम ये तो होता कि वो लिखना पढ़ना जानते, लेकिन वो लिखना पढ़ना भी नहीं जानते, फिर ऐसी फसीह व बलीग जुबान में ऐसी बेहतरीन किताब पेश कर रहे हैं, तो तुमको मानना पड़ेगा कि ये किताब उनकी अपनी तस्दीफ करदा नहीं है, ये रब्बुल आलमीन की अता। अच्छी तरह जान लीजिए, लिखना पढ़ना ना आना हमारे लिए कबाहत है, हमारे लिए जिल्लत है। लिखना पढ़ना ना आना हमारे लिए बुरी सिफत है, लेकिन लिखना पढ़ना ना आना वहां जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान है। याद रखो, कोई ये ना समझे कि अल्लाह के रसूल को लिखना पढ़ना नहीं आता बोल रहे हैं, शान में कुछ नहीं, ये शान रसालत है। अल्लाह ने कहा कि ये ऐसी शख्सियत है जो किसी किताब को पढ़ा नहीं, किसी से पढ़ा नहीं, कोई उस्ताद नहीं है जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। जो सिखाया अल्लाह ने सिखाया, जिब्राइल ने सिखाया जिब्राइल के जरिए, अल्लमहु शदीदुल कुवा, जिब्राइल ने उन्हें तालीम दी है, इंसानों से कोई तालीम नहीं, कोई पढ़ा नहीं, लिखना नहीं आता उन्हें, यह उनकी शान है। पहले वही के अल्फाज आए, फरमाया इकरा जिब्राइल ने, बुखारी की हदीस के अंदर मौजूद है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मां ना बुखारी, मैं पढ़ा दूंगा नहीं, मैं क्या पढ़ सकता। फिर जिब्राइल ने गले लगाया, दबोचा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि इतना करीब से जब दबोचा, दर्द की वजह से मुझे महसूस होने लगा कि मेरी जान निकल जाएगी, फिर छोड़ा, फिर कहा कि इकरा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मां ना बिकारी, मैं पढ़ा हुआ नहीं हूं, मैं क्या पढ़ सकता। तीन मर्तबा यही इयादा हुआ कि वो इकरा कहते रहे, अल्लाह के रसूल कहते रहे कि मां ना बिकारी, मां ना बिकारी, मां ना बिकारी, तब जाके जिब्राइल ने पांच आयात पहले वही के अल्फाज नाजिल किए कि इकरा बिस्म रब्बिकल लजी खलक, खलकल इंसान मिन अलक, इकरा व रब्बुकल अकरम अल्लजी अल्लम बिल कलम, अल्लम अल इंसान मालम यालम। ये पांच आयात हैं जो सबसे पहले वही के अल्फाज अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे उतरे, जिसका सबसे पहला लफ्ज इकरा था, पढ़ो। ये अजीब बात नहीं है आपको? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ना नहीं जाना, कौम अरब पढ़ना नहीं जानती, लेकिन खिताब सबसे पहले अमर का हो रहा है उस उम्मत की तरफ के पढ़ो, जिस उम्मत के लिए सबसे पहला हुक्म लफ्ज पढ़ो आया। आज हमारी हालत क्या है? अभी इतना मजमा जमा हुआ है, जरा बताओ इनमें वाकईतन कुरान पढ़ने वाले कितने?
कितने हैं जिन्होंने कुरान को समझ के पढ़ा है, कुरान को तकमील तक पहुंचाया है, कितने हैं जो रोज़ाना एक जुज़ तिलावत करते हैं, कितने हैं जो रोज़ाना आधा जुज़ तिलावत करते हैं, कितने हैं जो रोज़ाना पाव जुज़ तिलावत करते हैं, कितने हैं कम अज़ कम जो रोज़ाना एक सफ़ा ही कम अज़ कम पढ़ते हैं। नहीं, जिसका हुक्म सबसे पहले नाजिल हुआ कि पढ़ो इस कलाम को, इस किताब को पढ़ो, यही असल में तुम्हारे कामयाबी का मनबा है, लेकिन हमने उसको छोड़ दिया। अरे गैरे नत्तु गैरे के लिखने वाले, ये वो किताबें गैर मुस्तनद बिल्कुल मौजूआत, पंज सूरा और पंज नामा, पंज दरूद फला, ये सब किताबें हमारे घरों में मिल जाएंगी, घर की खवातीन बड़े बूढ़े पढ़ेंगे, लेकिन कुरान पढ़ने वाले हमें नहीं मिलेंगे। वलो बिल्फर्ज कोई पढ़ने वाला मिल भी जाता है तो वो ऐसे पढ़ता है जैसा उर्दू पढ़ता है। उर्दू में अगर वो पढ़े और अरबी में उसको समझे, याद रखो पूरा माना चौपट होता है। अरबी की अपनी एक खिताबत है, अरबी की अपने एक तजवीद व मखारिज है, कुरान के अपने उसूल हैं, उसके तहत पढ़ते हैं तो सही माने बनते हैं। अगर आप उसके तहत नहीं पढ़ेंगे फिर तो याद रखिए उर्दू के तर्ज में पढ़ेंगे तो माना ही नहीं है बल्कि माना चौपट होके इधर से उधर हो जाएगा। हमारे अपने हजरत यासीन बड़ी मशहूर है हमारे यहाँ, मरे तो यासीन, जिए तो यासीन, पैदा हुआ तो यासीन, कब्रस्तान में यासीन, इमाम यासीन, सब कमाई जितने जरिए हैं यासीन। इतने यासीन पढ़ने वाले भी पढ़ने वालों का तर्ज देखो, उमूमी तौर पे पढ़ते यासीन वल कुरान अल हकीम इन्नका लामिनल मुरसलीन। इन्नका लामिनल मुरसलीन का मतलब यह है कि अल्लाह के रसूल आप रसूलों में से नहीं है, कुफ्रिया कलीमा है। उर्दू में जैसे पढ़ते हैं वैसे पढ़ेंगे ना जी, कुफ्रिया कलिमा बन जाता है। अगर इन्नका लामिनल ला की जगह लामिनल बोलता है तो माना होता है आप रसूलों में से नहीं है। अगर वो पढ़ता है कि इन्नका लामिनल मुरसलीन तो इसका माना है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहकीक के आप रसूलों में से, ताकीद है, वला में ताकीद है, वहां पर रसूलों में से होने के लिए ताकीद का लाम आया है और ये खींच दिया तो ला वाला लाम हो जाता है कि ला मिनल मुरसलीन। एक आम मशहूर लफ्ज है तलाक खुला, सब बोलते हैं। अगर वही त्वा से बोलेंगे तलाक तो काटना है, उसी से क्या है मियां बीवी अलग होते हैं, लेकिन अगर आप ता से बोलेंगे तलाक तो वो मिलाना है। लियुंज़िरा यौमत तलाक, अल्लाह ताला उसको इस्तेमाल करता है कुरान के अंदर, वो दिन होगा जो सब पूरे इंसानों को जमा कर देगा हशर के मैदान में, ये वो दिन होगा, उस दिन से डराइए। तो अल्लाह ने कहा कि वहां पर तलाक तलाक ता से बोलेंगे तो मिलना है, तलाक त्वा से बोलेंगे तो कटना है। अब हमको ना त्वा का फर्क है ना ता का फर्क है तो फिर पढ़ेंगे क्या पढ़ेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, माना है तमाम तारीफ अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है। हा और हा का फर्क होगा, अल्हम्द पढ़ेंगे तो ये माना होगा, अगर हम हा से पढ़ेंगे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन तमाम फट्टे कपड़े अल्लाह के लिए। हा से हा बोले तो हम्द है, हा से हा बोले तो बेकार चीजें फट्टे कपड़े हैं। ना हा का फर्क है ना हा का फर्क है। एक तो एक वो तबका बहुत बड़ा है जिसको पढ़ना ही नहीं आता, एक तो वो तबका है जिसको कुछ पढ़ना आता है लेकिन सही पढ़ना नहीं आता, कभी सीखा ही नहीं है कुरान को उन्होंने। जैसे अरबी अल्लाह तबारक व तआला ने जिस अरबी में उतारा उस अरबी को सीखा नहीं है, जबकि हमें हुक्म यही दिया गया था कि तुम कुरान पढ़ो, इकराउल कुरान बिलहुमिल अरब, अरब के लहजे में पढ़ो तुम कुरान को, इसी लहजे में कुरान उतरा है। तो सबसे पहले वही के अल्फाज आए इकरा, और हमारी हालत यह है कि हमने तालीमी को छोड़ दिया, न कुरान की तालीम न हदीस की तालीम, न दरअसल क्या है कम अज कम दुनियावी तालीम ही सही, उसमें भी हम सबसे पीछे, कोई तालीम नहीं है। सबसे ज्यादा इलिटरेसी किसमें है, मुसलमान कौम के अंदर, और सबसे ज्यादा लिटरेट कौन कौन सी है, ब्राह्मण है। हाँ, उसीलिए तो डोमिनेशन उनका है, 130 करोड़ नहीं बल्कि आज के मर्दमशुमारी के एतबार से 140 करोड़ आबादी है हिंदुस्तान की, 140 करोड़ हाँ 140 करोड़ में मुसलमान 14 15 या 16% तकरीबन 40 करोड़ के करीब 30 करोड़ के करीब आते हैं,
और जबकि ब्राह्मण सिर्फ 1.5% है, 1.5 करोड़ 2 करोड़ से भी तनासब आगे नहीं जाता। लेकिन तमाम बड़े बड़े जगहों पर कलेक्टर हों, IAS हों, फला हों, फला हों, सब पर किसका डोमिनेशन है? उन्हीं का है। हमारे पास कोटे के लिए हम अलग करें, मांगे, हमको इतना कोटा मुसलमानों का चाहिए, इतना फीसद चाहिए, जो फीसद मांगे थे उसमें भर्ती करने के लिए भी मुसलमान पड़ता नहीं, वैकेंसी खाली है लेकिन पड़े हुए कोई नहीं है। मालूम है आपको कितनी जगहों पर वैकेंसी खाली है, मुसलमानों के लिए मुख्तस की गई वैकेंसी है, लेकिन कोई बंदा पढ़ के आता ही नहीं है, तो फिर उसको जॉब पे रखेंगे कैसे रखेंगे जी? हमको टेंथ बहुत बड़ा होता है, टेंथ पढ़ लिया मसला ख़त्म, फिर मैकेनिक बन जाओ या इधर उधर मजदूरी कर लो या ठेका लगा लो या फलां कर लो, जिंदगी गुजार लो, बहुत काफ़ी है हमारे लिए टेंथ। न दुनिया में कुछ बने ना आखिरत के लिए कुछ किए, ये अजीब तरीन कौम हो गई, जबकि यही वो कौम थी जो दुनिया दोनों की मालिक बनी। अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया में भी नवाजा, आखिरत में भी नवाजा। किससे नवाजा मेरे भाइयों? इस कुरान से नवाजा। इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन्नल्लाह यरफउ बिहादल किताबी अक़वामन व यदउ बिही आखरीन, बेशक अल्लाह तबारक व तआला इसी कुरान के जरिए कौमों को उठाता है, इसी कुरान को छोड़ने की वजह से कौमों को जलील कर देता है। बिल्कुल बिल्कुल आज देखो, इस हदीस का मतलब समझाने की कोई जरूरत नहीं है, खुली हुई तफसीर है। हम खुद जब अल्लाह के रसूल और सहाबा ने इस कुरान को पकड़ा, अल्लाह ने ऐसे उठाया सिर्फ और सिर्फ 23 साल और खिलाफत राशिदा के 30 साल, दोनों मिला लीजिए 50 साल के अंदर अंदर हजरत उमर फारूक की हुकूमत हिंदुस्तान के यहां तक पहुंच चुकी थी, सिंध तक और मकरान वगैरह फतह हो चुका था, और उधर इटली तक क्या है उकबा बिन नाफे पहुंच चुके थे, तकरीबन पूरी पूरी दुनिया तक मुसलमानों के कंट्रोल में आ चुका था, और इस हद तक कि खैसर और किसरा के ताज हजरत उमर के कदमों में पड़े हुए थे जब उन्होंने कुरान को पकड़ा। फिर उम्मत सोई, कुरान को छोड़ दिया, कुरान से अपने ताल्लुक को खत्म कर लिया। याद रखो, फिर तो ऐसी जिल्लत की मार हुई, ऐसी जिल्लत की मार हुई। 600 हिजरी में यह मामला हुआ कि चंगेज खान ने अपने लश्कर को मंगोलियंस को लेके लाया तो बगदाद की ईन से ईन बजा दी, और आखिरी खलीफा मोतसिम को कारपेट में लपट के उसके ऊपर घोड़े दौड़ा दिए, और कोई पूछने वाला नहीं था उन्हें। हाँ, ये भी हमारे ऊपर बीता है। लोग समझ चुके थे कि मुसलमान मिट के रह जाएंगे, इतना मारा, गली में चलता हुआ कोई मुसलमान मिलता और कोई चंगेजी मिलता तो इतना पावर था उसका, अगर उसके पास हथियार ना होते तो वह कहता कि यही खड़ा रहे, मैं घर जाके हथियार लेके आऊंगा तुझे कत्ल करने के लिए। और मुसलमान इतना डरपोक और इतना बुज़दिल हो गया था कि वो कह के जाता तो जाके आने तक वो मुसलमान वही थर थर कांप रहा खड़ा होता और तलवार लेके आके उसको कत्ल करता, कोई पूछने वाला ना होता। और इधर मुसलमानों की बुज़दिली इस हद तक थी कि तलवार न होने के बावजूद भी चंगेजी कौम का चंगेजी सिपाही एक लफ्ज कहता कि यही खड़े होना है तो वही खड़े खड़े वो कांप रहा होता। ये हालत हो गई थी, खिलाफत मिट चुकी थी, लेकिन इस्लाम कभी नहीं मिटेगा। हाँ, मुसलमान मिट सकते हैं, इस्लाम नहीं मिटेगा। इस्लाम कायम होकर रहेगा जब तक खैमा खैमा, घर घर इस्लाम नहीं पहुंचेगा तब तक कियामत नहीं आएगी। ये यकीन है हमारा, ये अकीदा है हमारा। इस वास्ते अल्लाह ने उसी कौम को हिदायत दे दी, वही पलट गए फिर जिन्होंने मुसलमानों की ईन से ईन बजाई थी, बगदाद की ईन से ईन बजाई थी, खलीफे को, अब्बासी खलीफे को कारपेट में लपट के घोड़े दौड़ा दिए थे। उसी कौम को अल्लाह ने फिर आगे 100 साल के अंदर हिदायत दे दी, वही कौम फिर इस्लाम के पासबान बन गई। वही तो है जो तुर्क है, तुर्क और उस्मानी खिलाफत कौन है? वही तो हैं जो मंगोलियंस निकल के आए थे,
जिन्होंने मुसलमानों की इन से इन बजाई थी, वही तो अल्लाह ताला ने बाद में उन्हीं को हिदायत दे दी, और वही लोग फिर 600 साल हुकूमत करे हमारे। 1924 तक किन की हुकूमत थी? 24 को टूटी हमारी खिलाफत, इससे पहले तक उन्हीं की तो हुकूमत थी और वही संभाले हुए थे। इसी को इकबाल ने कहा, आया है फितने तातार के अफसाने से, पासबा मिल गए काबे को सनम खाने से। ये फितने तातार, तातारी निकल के जो कुछ भी किए मुसलमानों पर, उससे आया होता है कि अल्लाह ने बुतखाने से, जो बुतों की पूजा करने वाले थे, उन्हीं को अल्लाह तबारक व तआला ने हिदायत दे दी, पासबा मिल गए काबे को सनम खाने से, बुतखाने से पासबान ऐसे मिले जो काबतुल्लाह की पासबानी करते हुए गुजरे। तो इस्लाम कभी मिटने वाला नहीं है। हाँ, हमारे करतूतों की वजह से हम मिट सकते हैं, अल्लाह किसी दूसरी कौम को लाए, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे। अगर हम ऐसे ही रविश अख्तियार करें, ऐसे ही अपने में मेरे बच्चे दूसरे सब लुच्चे इस उसूल पे चलते रहें, अपने आप को सब समेटते रहें, अपनी दुनिया बनाते रहें, ना उम्मत की फिक्र हो, ना इस्लाम की फिक्र हो, ना दीन देने के दीन के लिए जज्बा हो, ना मन देने के लिए जज्बा हो, तो याद रखो फिर तो अल्लाह हम ही मिटाएगा। वइन ततवल्लौ यस्तब्दिल कौमन गैरकुम थुम्म ला यकूनु अम्सालकुम, फिर लाएगा एक दूसरी ऐसी कौम जो तुम जैसी नहीं हो। ये अल्लाह का वादा है। हाँ, या युहन्नास, ए लोगो सुनो, अंतुमुल फुकराउ इलल्लाह, तुम सब फकीर हो अल्लाह के नजदीक, तुम में कोई पैसे वाला नहीं है, तुम में कोई बड़ा नहीं है, अल्लाह के खजाने के मुकाबले में तुम्हारे खजाने तिनके की भी हैसियत नहीं रखते। अंतुमुल फुकराउ इलल्लाह वल्लाहु हुवल गनीउल हमीद, वही है असल गनी और अपने आप में महमूद है, तुम्हारी तारीफ का वो मोहताज नहीं है कि तुम नमाज पढ़ोगे, तुम तारीफें करोगे तो दरअसल क्या होगा, अल्लाह तबारक व तआला की शान बढ़ेगी, और तुम तारीफें ना करोगे तो अल्लाह की शान घट जाएगी। ना, तुम्हारी तारीफ का वो मोहताज नहीं है, तुम न भी करो तब भी अल्लाह तबारक व तआला अपनी तारीफ में आप महमूद है। इन्नल्लाहा हुवल गनीउल हमीद इयशा युज़हिबकुम व याति बिखल्क़िन जदीद, अगर चाहे तुम्हारे करतूत तुम्हारे गुनाहों की बुनियाद पर तुम सबको मिटा दे, ले जाए तुमको, और वयाति बिखल्क़िन जदीद, और एक नई मखलूक ला के खड़ा कर दे इस्लाम की ताबेदारी के लिए, और वो इस्लाम को लेके क्या है आगे बढ़े। अल्लाह के लिए कुछ मुश्किल नहीं है। लौ अन्न अव्वलकुम व आखिरकुम व इंसकुम व जिन्नकुम कानू अला अत्का बिकल्बि रजुलिन वाहिद मा ज़ादा ज़ालिका फी मुल्की शैअ, لو ان اولكم واخركم وانسكم وجنكم كانوا على افجر قلب رجل واحد ما نقص ذلك من ملكي شيئا। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि पहले इंसान से लेकर आखिरी इंसान तक, पहले जिन से लेकर आखिरी जिन तक, सब के सब नेक ऐसे अबू बकर की तरह बन जाए, सब के सब नेक अल्लाह की तारीफ करने वाले बन जाए, तब भी अल्लाह की ममलकत में कोई इजाफा नहीं होता। लौ अन्न अव्वलकुम व आखिरकुम व इंसकुम व जिन्नकुम, तुमने कहा पहला इंसान और आखिरी इंसान, पहला जिन और आखिरी जिन, सब के सब मिल जाएं और सब के सब अबू जहल अबू लहब की तरह नाफरमान बन जाए, मा ज़ादा ज़ालिका मा नक़स ज़ालिका मिन मुल्की शैआ, अल्लाह की मुल्कियत में, अल्लाह के खजाने में, अल्लाह की तारीफ में कोई कमी वाकई नहीं होती। अल्लाह हमारी तारीफ का मोहताज नहीं है, अल्लाह गनी है, वो अपने आप में महमूद है। करोड़ों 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 फरिश्ते अल्लाह तबारक व तआला की तारीफ में लगे हुए हैं। बैत मामूर जहाँ काबतुल्लाह है उसी के ऊपर उन लोगों का काबतुल्लाह है, फरिश्तों का बैत मामूर का, वहाँ सब बांधे खड़े हुए हैं ऐसे कि जिनको उसके अंदर एक मरतबा सजदे की सआदत मिलती है तो फिर पूरी जिंदगी उन्हें नहीं मिलती है, उतने फरिश्ते लाइन लगा के खड़े हुए हैं। हमारी तारीफों का मोहताज नहीं है, अल्लाह बेनियाज है। अमल करोगे तो तुम्हारी खबर ठंडी होगी, तुम्हारी नजात होगी, तुम बचोगे, तुम्हारे लिए जन्नत मिलेगी। तुम कोई एहसान नहीं कर रहे हो अल्लाह पर, तुम्हारी जिंदगियां बनेंगी, तुम्हें अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से वादे सुनाए जाएंगे,
तो याद रखो, सबसे पहला जहन ये बनाओ कि तुम्हारी बर्बादी तुमने खुद अपने हाथों से मोल ली है कलामुल्लाह को छोड़कर। इस कलामुल्लाह के जरिए ही अल्लाह तबारक व तआला ने कौमों को उठाया। आज जिल्लत, पस्ती, दरमानदगी, जितनी कुछ भी जिल्लत की चीजें हैं उन सबको सोच लो, पूरे के पूरे मुसलमानों से लगे हुए हैं। वजह क्या है? हमने कलामुल्लाह को छोड़ दिया। हिंदुस्तान के हालात को मैं तफसील से बयान करने की कोई जरूरत नहीं है, बच्चा बच्चा भी जानता है क्या कुछ हो रहा है। जालिम हुकूमतों के अंदर किस तरह के साजिशें चल रही हैं और मुसलमानों को किस तरह पिसा जा रहा है, ये वजूहात उनके नहीं हैं, उन पे मत डालो। ये वजूहात तुमने खुद बुला के रखे हैं कि हमको मारो, क्योंकि तुमने खुद अल्लाह के इताब और गजब में शामिल होने के वो तमाम गुना वो करतूत कर चुके हैं जिस पर अल्लाह तबारक व तआला कौमों को जलील करता है। अब तो कम अज कम वक्त है, सुधर जाओ, अब तो पलटो, अब तो कुरान पढ़ो, अब तो सीखो कि ये क्या है जिसके जरिए से बुलंदियां हैं। कुरान के साथ जो चीज जुड़ी वो बुलंदी पे पहुंच गई। ये रब्बुल आलमीन का कलाम है। इस चैलेंज को अहले जुबान जो सबसे बेहतरीन थे उन्होंने नहीं तोड़ सका, और एक दो मरतबा नहीं, बार बार दोहराया गया। फरमाया फलियातु बिहदीस मिसली, एक आयत ही बना के लाओ ना जी, एक बात ही बना के लाओ। इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो, नहीं ला सकते। फरमाया फलियातु बिअशरी सुवरिन मिस्ली, कम अज कम क्या है 10 सूरतें ही बना के लाओ, नहीं ला सके। फिर फरमाया व इन कुंतुम फी रैबिम मिम्मा नज़लना अला अब्दिना फातु बिसूरतिन मिस्ली, अगर तुम्हें शक है कि यह अल्लाह का कलाम नहीं है, फिर तो इस जैसी एक सूरत बना के लाओ, एक सूरत, एक सिंगल सूरत। फातु बिसूरतिन मिस्ली, एक सूरा, छोटी सी सूरा, इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानियका हुवल अबतर, तीन आयतें बस, छोटी सी सूरा। वल असर इंदर इंसान लफी खुस्र इल्ला लदीन आमनू व अमिलुस सालिहात तवासव बिल हक व तवासव बिस सब, नहीं ला सके। फरमाया कि जब एक सूरत भी तुम नहीं लाए ना जी, इसके बाद हुक्म नाजिल हो। फरमाया कि फइल्लम तफालू वलन तफालू, देखो तुम नहीं ला सके माजी में, कियामत तक नहीं ला सकोगे। अब हमारा ऑर्डर सुन लो, हमारा फैसला सुन लो, तुमने माजी में भी नहीं किया और मुस्तकबिल में भी नहीं कर सके। फइल्लम तफालू वलन तफालू फत्तकुन नार, अब आग से डरो, उस आग से, अल्लती वकूदुहन नास वल हिजारा, जिसका ईंधन में हम बनाएंगे पत्थर और इंसान को ईंधन में डालेंगे। हाँ, उन लोगों को जो अल्लाह की किताब को अल्लाह की किताब नहीं मानते हैं, उन लोगों के लिए वईद क्या है? हम जहन्नम में उनको डालेंगे। कहाँ? आग में नहीं, आग जहां से निकलती है जड़ में डालेंगे, ताकि वो भी जल के आग का काम दे। इसीलिए फरमाया ईंधन बनाएंगे हम, ईंधन। जैसा क्या है, जलाने के लिए पेट्रोल ईंधन बनता है, लकड़ियां ईंधन बनती हैं, लकड़ियों से आग जलाई जाती है, पेट्रोल से आग जलाई। अल्लाह कहता है कि वैसे ही हम इंसानों से आग जलाएंगे। फत्तकुन नार अल्लती वकूदुहन नास, वकूद ईंधन को कहते हैं, लोगों और पत्थरों से हम उनका ईंधन बनाएंगे। वकूदुहन नास वल हिजारा, हाँ, उद्दत लिल काफिरीन, ये काफिरों के साथ हमारा वादा है, ये करके रहेंगे जो लोग नहीं मानते इसको। और इसके चैलेंज में कहा गया बनी इसराइल में, अगर तुम इस कुरान को नहीं लाए, कुल इन इज्तमातिल इंस वल जिन, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कह दीजिए पूरे इंसानों को और जिन्नों को जो इनकार करते हैं ये कुरान अल्लाह का कलाम नहीं है, इज्तमातिल इंस वल जिन, सबको जमा कर लो, कहो कि अलायातु बिमिस्ली हादल कुरान, इस कुरान जैसी एक किताब बना के लाओ अगर तुम्हारे अंदर हिम्मत है और तुम कहते हो कि यह इंसानी कलाम है। लायातु न बिमिस्ली, क़यामत तक नहीं ला सकते। वलौ काना बादुहुम लिबादिन ज़हीरा, कि खा ये एक दूसरे के कितने ही मददगार क्यों ना हो जाए, लेकिन ये काम कर नहीं सकते। ये है सबसे अहम तरीन चैलेंज कुरान की तासीर के एतबार से। और इसी तरह तासीर कुरान के एतबार से दिलों को झिझोड़ने वाली किताब है।
कौन है जो हजरत उमर को तलवार लेके निकले और गुलाम बन के अल्लाह के रसूल के पास पहुंच गए, तब्दीली होने वाली चीज आखिर में क्या बनी थी, किसने उन्हें तब्दील कर दिया? बड़े बड़े सोरमाओं को, बड़े बड़े जंगजुओं को, बड़े बड़े सख्त तरीन दिल वालों को किसने तब्दील कर दिया? और अल्लाह और इसके रसूल के ताबेदारी में कौन लिया? ये कुरान है, इसको पढ़ने के बाद हजरत उमर वो उमर न रहे जो तलवार लेके निकले थे कि हम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह को नऊद बिल्ला तुम नऊद बिल्ला कत्ल कर देंगे। उनको मालूम हुआ, बहन भी मुसलमान है, फातिमा नाम था, बहन भी मुसलमान है, सईद इब्न ज़ैद है, अशरे मुबशरा के अंदर आते हैं, भागे दौड़े गए, मुझे क्या पढ़ रहे थे? कहा के आपको क्या सरोकार? कहा के नहीं, मुझे सुनना है। कहा कि तुम नापाक, कौन बहन कह रही है, तुम नापाक, जाओ जाके गुसल करके आओ, फिर हम आपको सुनाते हैं कि हम क्या पढ़ रहे थे। गुसल के बाद आए, उसी वक्त ताहा नाजिल हुई थी जो मैंने अभी आपके सामने तिलावत की है, वो ताहा की चंद आयतें उतरी हुई थी और हजरत फातिमा जो हजरत उमर की बहन थी, हजरत सईद बिन जैद जो उनके शौहर थे बहन भी थे, उन्होंने कहा कि उमर ये थी वो चीज जो हम पढ़ रहे थे। हजरत उमर ने कहा कि बताओ, सुनाओ मुझे भी आखिर क्या है। जब सहीफा दिया, उमर उनमें से है उस जमाने में जो पढ़ना जानते थे। उस जमाने में कहते हैं कि पूरे अरब में सिर्फ 17 लोग थे जिनको पढ़ना आता था। हाँ, उनमें से एक अल कामिल का लकब था हजरत उमर का भी, लेके पढ़ने लगे तो मा अंजलना अलैकल कुरान लितशका इल्ला तज़किरतन लिमन यख्शा। अल्लाह के रसूल, हमने आप पर यह कुरान नाजिल इसलिए नहीं किया कि आप मशक्कत में पड़ जाएं, बल्कि ये इल्ला तज़किरा है, याद दहानी है, ये नसीहत है, लिमन यख्शा, उसके लिए जो डरता है, हर एक के लिए नहीं है, जो सुनता ही नहीं है, जो लापरवाह है, जो कभी अल्लाह से डरता ही नहीं है, कभी आखिरत की फिक्र करता ही नहीं है, उसके लिए नहीं है। इल्ला तज़किरा लिमन यख्शा, हाँ उसके लिए तज़किरा याद दहानी है, जो डरता है। दिलों पे हाथ रख के देखो, रब का डर कुरान सुनने से आता है या नहीं? नहीं आता है तो फिर तो वो दिल दिल नहीं है, पत्थर है, याद रखो, पत्थर नहीं है, बल्कि पत्थरों से भी सख्त है। इसीलिए फरमाया इल्ला तज़किरा लिमन यख्शा, तंजील पता है किसकी तरफ से आया है। असल में पैगाम से ज्यादा, पैगाम जिससे आया है उसकी अहमियत ज्यादा होती है, याद रखिए। आप कहें कि क्या है, मेरे दोस्त ने आपको कहा कि आप फलां वक्त घर में पहुंच जाएं, तो आप बोलेंगे कौन सा दोस्त जी? है भाई मेरा एक दोस्त बुलाता है तुमको, तो क्या बोलेंगे आप? जाओ जी काम देख लेके, तुम्हारी दोस्त की बात सुनना मुझे लाजिम है क्या? चाहो तो आऊंगा, चाहो तो ना आऊंगा, जाओ काम देख ले। तो पैगाम असल में उस वक्त अहमियत इख्तियार करता जब पैगाम लाने वाला कहे कि किससे आया। वही आपको कहे कि आप यहाँ का MLA जो है ना वो आपको बुलाया है, तो फिर तिरकर्तर कब कभी शुरू हो जाएगी कि अरे MLA बुलाए, नहीं क्यों बुलाए। कोई कहे आके कि कमिश्नर ने ये पैगाम तुम्हें भेजा है कि आज रात पहुंचना है तुम्हें, तो तब पता चलेगा कि वो पैगाम के अंदर क्या तुम्हारे अंदर डरावा है। तो असल पैगाम से ज्यादा पैगाम लाना किससे है, किसका पैगाम है, उससे असर होता है। तो इस वास्ते अल्लाह के कलाम को समझने के लिए पहले अल्लाह की मारिफत समझना है कि ये कलाम किसका है। इसीलिए फरमाया तंजील किसकी तरफ से उतारा हुआ, मिम्मन खलकल अर्द वस्समावातिल उला, जिसके मिल्कियत के अंदर आसमान और जमीन भी है और अर्श तक की तमाम चीजें उसके मिल्कियत में है, वो बादशाह है जो इसको नाजिल किया है। अल्लाह को पहचानो पहले, मिम्मन खलकल अर्द वस्समावातिल उला, हाँ पूरी कायनात उसके कब्जे कुदरत में है, लेकिन वो कायनात में नहीं है। जैसा कि सूफियों का अकीदा है कि अल्लाह हर जगह, नऊज़ बिल्लाह, उससे बड़ा शिर्क कोई शिर्क नहीं है। इसीलिए फरमाया पूरी कायनात तो रब की है, लेकिन रब कहाँ है? अर्रहमान, रहमान कहाँ है? अलल अर्श इस्तवा, अर्श पर मुस्तवी है, जो बिल्कुल कायनात से मुबर्रा, एक अलग ही चीज है।
वहां पर रब है। बाद लोग बोलते हैं कि अल्लाह कहाँ है, मेरे दिल में है जी, दिल में, दिल तेरा उतना बड़ा है, फट जाएगा तेरा दिल अगर अल्लाह होगा। अल्लाह दिल में नहीं होता, अल्लाह दीवारों सुतून में नहीं है, अल्लाह मस्जिद में नहीं है, अल्लाह काबतुल्लाह में नहीं है। काबतुल्लाह की तरफ हम इस वास्ते क़िबला नहीं करते कि अल्लाह वहां है, नऊज़ु बिल्लाह। अल्लाह तो है अर्श पर, जो सातों आसमानों के ऊपर, फिर उसके ऊपर समंदर, फिर समंदर के ऊपर तख्त, फिर तख्त के ऊपर रब है। वहां से तुमको ऐसे देखता है जैसे तुम हथेली के एक सिक्के को देखते हो। अल्लाह की कसम खा के देता हूं कि तुम हथेली में रखे हुए एक सिक्के को देखने में भी दरअसल तुम्हें कोताही हो सकती है, लेकिन रब को वहां से पूरी कायनात देखने में कभी कोताही नहीं होती। यह है मेरा रब। इसीलिए फरमाया अर्रहमान अलल अर्श इस्तवा, अर्श पर मुस्तवी है। और कैसा है उसकी उसकी बादशाहत कैसी है? लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज व मा बैनहुमा व मा तहत अस्सरा। वो कौन है पता है? लहू, उसी के लिए है सब कुछ, उसी की मिल लाम तमलीक का है। यहां पर याद रखो, लहू का मतलब यहां पर है सिर्फ उसी का है, उसी की मिल्कियत है। क्या क्या? मा फिस समावात, जो कुछ आसमानों और जमीन के दरमियान है। वमा फिल अर्ज, जो कुछ आसमानों और जमीन के दरमियान। वमा तहत सरा, जो कुछ जमीन के तहों के अंदर भी है वो भी मेरा है। हाँ, कोई एक खेत का मालिक बन जाए बुलडाना में, फिर उसके बाद देखो उसके क्या अलल्ले तरल्ले होते हैं, उसकी क्या शान होते। मेरा जी पूरा मैं खरीद को रखा हूं सो। हाँ, जिनके पास महलात हैं, जिनके पास बड़े बड़े क्या हैं घर हैं, उनकी जरे तमतरानियां, उनके जरे तमतराख देखो, उनके अलल्ले तलल्ले देखो, आगे चार आदमी पीछे चार आदमी। क्यों भाई? ये मकान का मालिक हूं भाई मैं, जो चाहे मैं कर सकता हूं। अल्लाह कहता है ये छोटे छोटे मकानों को जो मैंने दिया है उस पर तुम्हें इतना इतराना है। मैं कौन हूं पता है? ये पूरी कायनात मेरी है, किसी से कर्ज लेके नहीं बनाया मैंने। लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज, सिर्फ आसमान और जमीन मेरा नहीं है। वमा बैनहुमा, आसमान और जमीन के दरमियान में जो कुछ है वो भी मेरा ही है जी, और मैंने किसी से कर्ज नहीं लिया। हाँ, बाद लोग बोलते देखो भाई मैं एक जमाने में बहुत परेशान था, हालात बहुत नाजुक थे, खाने पीने को नहीं। वो फना आदमी ना भाई कर्ज दिया, छोटा कारोबार शुरू किया, फिर आज मैं आज मल्टी मिलियनर हूं। अल्लाह क्या वैसा है? बड़ा परेशान था, नऊज़ु बिल्लाह, किसी दूसरे ने आके क्या कर्ज दिया, फिर कायनात बनाई। ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह, किसी की कोई हाजत नहीं थी। अब लफ्ज कौन से बना? वमा तहत सरा, तहों के अंदर समंदर, पता है जमीन में उतना खजाना नहीं है जितना तहों में है, जितना समंदरों की तह में खजाने पड़े हुए हैं ना। आप देखेंगे तो हैरान रह जाएंगे, समंदर की जो रिसर्च और जो इसकी में आज के एक्वेरियम वगैरह के चल रहे हैं आप पढ़ के देखिए, इतने हीरे जवाहरात नीचे पड़े हुए हैं कि आप अंदाज़ा भी नहीं कर सकते। ज़मीन पे जितने हैं उससे तिगने उसने चौथे उससे ज़्यादा 10 गुना 15 गुना क्या है, सिर्फ जवाहरात हीरे नीचे पड़े हुए हैं समंदर के। शर्त यह है कि कोई वहाँ तक पहुँचे, इंसान नहीं पहुँच सकता वहाँ। तो फरमाया कि वो भी मेरे हैं, तहत सरा, और कंट्रोल में कैसा कर रहा हूं वहां से अर्श पर से होते हुए। हाँ, वो इन तजहर बिल कौल, अगर तुम जुबान से आवाज से कहोगे वो भी मुझे सुनाई देता है। हाँ, लेकिन वही सिर्फ नहीं है, फइन्नहु यालमु सिर, तुम्हारे दिल के अंदर क्या होता है वो भी मुझे मालूम है। वो अख्फा, जो तुम्हारे दिल को ही समझ नहीं आता वो भी मुझे मालूम है। तुम नहीं समझ सकते, मुझे मालूम है तुमको क्या है। दो लाया है, तजहर बिल कौल, जो जुबान से बोलो वो भी मुझे मालूम है। हाँ, यालम सिर, जो छुपाते हो तुम वो भी मुझे मालूम। वो अख्फा खफी, उससे भी अख्फा क्या है, वो सीगा है अफ़अल का। वो अख्फा यानी वो हर चीज जो तुम्हारे दिल में उठती है जो तुमको खुद समझ नहीं आती, लेकिन मुझे मालूम है कि तुम्हारे अंदर क्या चल रहा है।
कौन यहाँ पर बैठ के सोच रहा है कि अभी घर में क्या पका होगा, घर में क्या कर रही होगी बीवी, बोल को आया था बिरयानी पकाओ, बोल को क्या कर को डालती कि मैं अलग नहीं हूँ, सब क्या है जो कुछ तुम्हारे अंदर पीछे चल रहा है सब रब को मालूम क्या चल रहा है। वा अख्फा, ये मेरा रब अल्लाह ला इलाहा इल्ला हु, ये वो जो अल्लाह है जिसके अलावा कोई माबूद नहीं है, किसी के सामने झुकना नहीं है, किसी के सामने सजदा नहीं है, किसी के सामने कौमा नहीं है, किसी के सामने हाथ बन के खड़े होना नहीं है, किसी के सामने झुकना नहीं है, किसी के सामने नजर नियाज नहीं है, किसी के सामने दुआ नहीं है, सिर्फ रब के लिए ये सब चीजें हैं। इल्लाहु लहुल अस्माउल हुस्ना, वही है जिसके सब नाम अच्छे अच्छे हैं। यह है रब जिसने इस कलाम को उतारा है। ऐसे कलाम को छोड़ देते हो, इतने बदबخت हैं, इतना मुअज्जज तरीन कलाम, लेकिन हैफ है, अफसोस है, सद अफसोस है, हमको पढ़ना नहीं आता है। ये वाहिद आसमानी किताब है जो अपना पूरा तारुफ देती है कि मैं कौन हूं। इंजील से पूछो जाके, कहां उतरी, किस पे उतरी, कब उतरी, किस जुबान में उतरी, इंजील खामोश है। तौरात से पूछो जाके, कहां उतरी, किस जुबान में उतरी, किस पे उतरी, किस मकसद के लिए उतरी, तौरात खामोश है, जबूर खामोश है, उपनिषद खामोश है, वेद खामोश है। जितनी किताबें कहते हैं कि आसमानी है, वो सब किताबें अपने तारुफ को खुद नहीं पेश कर सकती। वाहिद आसमानी किताब आज भी आपके हाथों में मौजूद है जो अपना तारुफ सब कुछ करवाती है कि पूछो तुम्हें क्या शक है, मैं तुम्हें जवाब देती हूं। पूछो कहां से आई हो, अल्लाह जवाब देता है तंजील मिन रब्बिल आलमीन, रब्बुल आलमीन की तरफ से आई है। पूछो तुम कहां से आई हो, जवाब जरा गौर से सुनो, इधर उधर ना देखो, यहां तवज्जो रखो। कुरान की आयतें मैं पढ़ के आपको सुनाता हूं जवाब। पूछो कहां से आई हो, रब कहता है व इन्नहु लतंजील रब्बिल आलमीन, रब्बुल आलमीन की तरफ से आई। हाँ, किस पे आई हो, किसके जरिए आई हो, रब कहता है नज़ल बिही रूहुल अमीन, रूहुल अमीन जिब्राइल के जरिए आई है। किस पे आई हो, अला कल्बिक, अल्लाह के रसूल आपके कल्ब अथर पर हमने नाजिल किया है। क्यों आई हो, इन हादल कुरआन यहदी लिल्लती ही अक्वम, हिदायत के लिए आई है। यह साइंस की किताब नहीं है, ये रिसर्च की किताब नहीं है, ये हिदायत की किताब है। हादल कुरआन यहदी लिल्लती ही अक्वम, सीधी राह बताने के लिए आई है। वयुबशिरुल मुमिनीन अल्लज़ीन यअमलूनस सालिहात, मोमिनों के लिए जो नेक आमाल करते हैं उन्हें जन्नत की बशारत देने के लिए आई है। हाँ, यअमलूनस सालिहात अन्न लहुम अजरन कबीरा, उनके लिए बहुत बड़ा अजर है। व अन्न अल्लज़ीन ला युमिनून बिल आखिरा, जो कोई आखिरत पर ईमान नहीं रखते हैं, आतदना लहुम अज़ाबन अलीमा, हम उसके लिए दर्दनाक अजाब तैयार करके रखे हैं। ये पैगाम लेके ये कुरान आया है। तुम पूछो कि कब आई हो, किस महीने में आई हो, कुरान जवाब देता है शहर रमजान अल्लज़ी उन्ज़िल फीहिल कुरान हुदल लिन्नासि वबय्यिनातिन मिनल हुदा वल फुरकान, ये माह रमजान में उतरी है। तुम पूछे कि किस रात में आई हो, कुरान जवाब देता है इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराक मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ शहर, ये लैलतुल क़द्र में नाज़िल हुई है। किस जुबान में आई हो, अलिफ लाम रा तिल्क आयातुल किताबिल मुबीन इन्ना अंज़लनाहु क़ुरआनन अरबिया, ये अरबी जुबान में नाजिल हुई है। कौन सा ऐसा सवाल है तुम कुरान से करो, कुरान जवाब न दे। लेकिन अफसोस है कि तुम पढ़ते नहीं हो, तुम मुतवज्जा नहीं होते हो, तुम उसे सुनते नहीं हो। इसकी तासीर का क्या पूछना, गैरों ने सुना, गैरों ने, याद रखो उन पर भी ऐसा असर हुआ कि वो भी सजदे में गिर गए। लेकिन हम ही दरअसल याद नहीं होता, हम ही दरअसल समझ नहीं आता, हमारे अंदर रिक्कत तारी नहीं होती, हम इस कलामुल्लाह को सुन को कभी नहीं देते।
कभी हमारे कल्ब के अंदर खशियत नहीं पैदा होती। काफिरों ने सुना तो सजदे में गिर गए। ये वाकिया सात नबूवत का है, जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर कुछ लोग हबशा हिजरत कर चुके थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में बैठे हुए थे, हरम में थे। हरम में सूरह नजम नाजिल हुई, पूरी मुकम्मल सूरह, पहली मरतबा पूरी मुकम्मल सूरह नाजिल हुई थी बाज़ मुफस्सिरीन के अख्वाल के मुताबिक सूरह नजम, और इसमें तकरीबन आयात 40 के करीब होंगी, और उसमें आखिरी आयत में सजदा है। अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान नजम उतरा। मुशरिकीन मक्का बैठे हुए हैं, अबू जहल, अबू लहब, उदबा, शैबा, रबिया, सब बड़े बड़े सरदार, सब दुश्मनान इस्लाम, सब बैठे हुए हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सूरह नजम उतरी, और अल्लाह के रसूल अपने सहाबा को सुनाने के लिए जो कुरान उतरा उसको पढ़ने लगे। वन नजम इज़ा हवा मा ज़ल्ल साहिबुकुम वमा गवा वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा। अब ऐसे शशदर हो के सुन रहे हैं गोया कि उनको कोई और चीज पता ही नहीं चल रही है। वो किन की मुखालिफत एड़ी चोटी का जोर लगा के कर रहे थे, उन्हीं की बात को सुनने में महू हैं। और ऐसे महू हुए, ऐसे महू हुए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नजम पढ़ते गए, पढ़ते गए, पढ़ते गए, फिर आखिरी नजम के आयात पे पहुंचे। फबिअय्यि आलाई रब्बिका ततमारा हाज़ा नज़ीरुम मिनन नुज़ुर الاولى ازفت الازفه ليس لها من دون الله كاشفه افمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون تم ہستے زیادہ ہو روتے نہیں ہو اور وانتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا اللہ کے لیے سجدہ کرو اسی کی عبادت کرو سجدہ تلاوت ہے اللہ کے رسول سجدے میں گر گئے تو کفار و مشرکین بے اختیار سجدے میں گر چکے हमारा हाल क्या है? तरावी में इमाम साहब दूसरी रकात में सजदा है, बोले बगैर खड़ गए ना जी। फिर उनको अचानक याद आया, अरे ये आयत तो सजदे की आयत है, और सजदे में चले गए ना। कोई रुकू में हो जाता है, कोई क़याम में होता है, कोई झांक के देखता कहीं ना मर गिर गए तो नहीं, ना कहाँ चले गए इन्हों। नहीं नहीं मालूम, हमें पता नहीं है। हालांकि कुल कुरान में पूरा इख्तिलाफ के बावजूद भी 15 सजदे हैं, सिर्फ 15 सजदे। 15 सजदे की आयत भी याद कर लेना आप, तरावी में मसला नहीं होगा कि कौन सा सजदे की आयत है, और इमाम साहब को बोलना नहीं पड़ेगा कि आपको खुद पता होगा ये सजदे की आयत है, इसमें सजदा करना है। हमको 15 आयत भी याद नहीं है, ना याद करने की तौफीक होती है कभी। अच्छा भाई गए रमज़ान, ऐसा गलाटा हुआ ना, इमाम साहब बोले बगैर खड़ गए, मैं रुकू में खड़ गा, कम अज़ कम इस साल याद कर लेंगे। नहीं याद करते हम, हाँ नहीं याद करते। सालों बीत गए, किन को 15 सजदे याद हैं बोलो, किस किस सूरतों में है बताओ। नहीं बोलो, 15 ही आयते हैं पूरे। अहनाफ के पास 14 हैं, चवाफे के पास एक जायद है, कुल इख्तलाफ मिला के 15 है। 15 सजदों की आयात याद करेंगे तो कम अज कम जब भी तरावी में या जब भी सजदे तिलावत की आयत आएगी आप खुद समझ जाएंगे सजदे तिलावत की आयत है, सजदा करना है मुझे, कर लेंगे। लेकिन नहीं, हमको पता ही नहीं। इस बात से सिस्टम भी बना लिया गया, सजदे तिलावत बोलना हो नहीं तो झगड़ा, जय तुम्हें कहीं जी बोले बगैर खड़े। उन्होंने परेशानी में पाप बिचारे, रोजा रखो, कुरान पढ़को, आते पढ़ना ना, मैं याद कर रखो ना, कहाँ गलती हो जाती है ना, वो परेशानी में इमाम साहब रहते। अब उन्होंने आए अल्लाह अकबर बांध लिए, अब उनको याद आया, अरे मैं बोला नहीं पहली आयत, पहले रकात में सजदा तिलावत है या दूसरी रकात में है, मैं कैसा सजदा जाऊँ। अब सजदा गए तो हमको नहीं मालूम, कोई ऊपर से देखता, कोई नीचे से देखता, कोई झांक के देखता, कोई क्या करता, क़याम में खड़ा रहता, आप करना कि नहीं करना कि ठहरो हमें सोचेंगे, नहीं तो काल दाल को पूछेंगे क्या सोचता हूँ। ये हालत हमारे कुरान से, वहां काफिरों का ताल्लुक वो कुरान समझते थे, खाली नजम पढ़ा और अल्लाह के रसूल सजदे में गए, ये भी पूरे सजदे में गए। ये कैफियत क्यों हमारे अंदर में?
क्यों नहीं पलटते, क्यों नहीं जिंदगी लगाते कुरान? भाई हकीर हकीर चीजों पे जिंदगी लगाते हो 10-15 हजार कमाने के लिए, 21-30 साल पढ़ते हो फिर भी जॉब मिलना तुम्हारे लिए अश्योरिटी नहीं है, क्यों नहीं कुरान को अपने लिए मुकम्मल तौर पर जिंदगी का मकसद बना लेते, तुम्हें दुनिया के खजाने अल्लाह खोल देगा। हाँ, दुनिया के खजाने खोल देगा। हजरत उमर के पास एक आदमी आता था कभी कभी, कहता था कि अमीरुल मोमिनीन घर में बिल्कुल फाका है, रोटी के लिए थोड़ा आटा दे दीजिए। हजरत अमीर उमर फारूक दे दिया करते थे। एक मरतबा जलाल में आ गए, कहा कि तुम कलामुल्ला क्यों नहीं पढ़ते? अब वो बात उस आदमी को इतना लगी, फिर इसके बाद वो कुरान पढ़ना शुरू कर दिया। फिर एक अरसा हो गया वो कभी मांगने नहीं आए। अचानक बाजार में हजरत उमर से मुलाकात हो गई। हजरत उमर ने कहा कि भाई तुम जब जब आते थे मुझे मांग कुछ पैसे के लिए, कुछ आटे के लिए मैं दे दिया करता था, फलां वक्त मैं जरा गुस्से में था तो तुम्हें कह दिया था कि तुम कुरान क्यों नहीं पढ़ते, लेकिन तुम इतना गुस्सा कर लिए मेरे से कि तुम आते ही नहीं हो आजकल। तो उसने कहा कि अमीरुल मोमिनीन मैं नहीं आता हूँ गुस्से की वजह से नहीं है, अल्लाह की कसम जब से आपने कहा कि कुरान पढ़ो मेरे कुरान ने अमीरुल मोमिनीन के दरवाजे से मुझे मुस्तगनी कर दिया, मुझे फिर जरूरत ही नहीं पड़ी आपके पास आने की, जो कुछ अता होना था वो रब ने मुझे अता कर दिया, फिर तो मुझे दुनिया की कोई कीमत ही नहीं है मेरे जिंदगी में इस कुरान के जरिए। हाँ, कुरान तो वो चीज है ना जी जिसकी तासीर अरबों पर, काफिरों पर, सख्त दिलों पर ऐसी हुई कि वो लोग अपनी जिंदगी तब्दील कर लिया। उतबा एक बड़ा सरदार था और उसकी बात बहुत मानी जाती थी, लोग उसके पास पहुंचे, कहा कि देखो हम इस दावत से तंग आ चुके हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत बढ़ती जा रही है, हमारे खानदान के लोग इस्लाम कबूल करते जा रहे हैं और इस वास्ते हमारे अंदर बड़ी परेशानी है, हमारे बुतों को गालियां होती हैं, तुम जाओ, तुम बात करने का मलका रखते हो, बेहतरीन समझाने का अंदाज है तुम्हारे पास, तुम जाओ अल्लाह के रसूल के पास और ऐसी बात करके आओ कि अल्लाह के रसूल ये दावत छोड़ दे, नऊज़ बिल्लाह। तो उसने कहा कि हाँ हाँ बिल्कुल सही बात है, तुमने सही जांचा, मेरे पास वो मलका है कि मैं किसी को भी कायल कर सकता हूं, अब मैं जाता हूं तुम्हारे अनुमाइंदा बनकर और अल्लाह के रसूल को समझाता हूं कि वो दावत छोड़। फिर वो आया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और कहा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपसे कुछ बात कर सकता हूं? कहा कि हाँ करो, कोई मसला नहीं है। वो बैठ गए, बिल्कुल इमोशनल सवाल जिस पर हर वक्त क्या हो सकता है, अच्छे अच्छे तौहीद परस्तों का दिल भी, अच्छे अच्छे तौहीद वालों का दिल भी डगमगाता था, वही इमोशनल सवाल उसने भी किया। उसने कहा कि देखो आप अच्छे हैं या आपके बाप दादा अच्छे थे? अब कौन अपने बाप दादा का इनकार कर सकता है, बोले। हाँ, ये ब्लैकमेलिंग का अजीब सवाल है, इमोशनल, बड़ा जज्बाती सवाल है, जो हमारे यहाँ भी होता है, बाज बरेलवी भाई, बाज वो लोग जो क्या है दरगाह परस्ती और बुजुर्ग परस्ती में अपनी ज़िंदगी लुटा चुके हैं, वो लोग हमसे पूछते हैं कि अच्छा जी तुम तौहीद पे आ गए लेकिन तुम्हारे बाप तो शिर्क पे ही तो मरे थे, फिर तो क्या तुम्हारे बाप जहन्नमी तो तुम जन्नती? अब बंदा खुद का बेटा होके तो नहीं बोल सकता हाँ मेरा बाप जहन्नमी, ये बड़ा कठिन मरहला होता है एक मुवाहिद के लिए। यही सवाल उसने भी किया था कि कहा कि मोहम्मद बताओ कि तुम अच्छे हो या तुम्हारे माँ बाप? अगर तुम ये कहो कि तुम्हारे माँ बाप जहन्नम में है फिर तो अजीब मसला है, तुम तो उन्हीं के बेटे हो, वो अगर बराबर नहीं थे तो कैसे तुम बराबर हो गए? अगर वो बराबर थे तो फिर तुम ये तौहीद की दावत क्यों कर रहे हो, खत्म कर दो। याद रखो इसका कोई जवाब नहीं है, इसका जवाब क्या है, वही जवाब है जो हजरत मूसा ने फिरौन को दिया था। ये जवाब अच्छी तरह याद रख लो आप सब लोग, जिन जिन को ये मरहले पेश आते हैं याद रख लो,
फिरौन ने भी यही पूछा था, काला फमा बालुल कुरूनिल उला, अच्छा तुम लेके आए हो नबुव्वत तौहीद, इससे पहले जो लोग गुजरे थे शिर्क पर, तुम्हारे बाप दादा जो बड़े थे उनके बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है, जहन्नमी है। हजरत मूसा ने कहा कि قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى, देखो मेरा रब वो है जिसका इल्म, हर चीज का इल्म वो अपने किताब में लिख रखा है, ना मेरा रब भूलता है ना मेरे रब से खता होती है, उसे मालूम है कि मेरा खानदान, मेरा आबाओ अजदाद कहाँ जाना है, जन्नत जाना है तो जन्नत जाएगा, जहन्नम जाना है तो जहन्नम जाएगा, उससे मुझे मत पूछो, मैं जो लेके आया हूं उसका जवाब। हम ना उनको जहन्नमी बोलते हैं ना आकर क्या करते हैं उन पर हुक्म लगाते हैं, हम कहते हैं कि अल्लाह को मालूम है जो तौहीद लेके मरा वो जन्नती 100% है, जो शिर्क पे मरा यही अकीदा है कि 200% जहन्नमी है, यही अकीदा है हमारा। लेकिन पर्टिकुलर सवाल करोगे कि तुम्हारे बाप, قال علمها عند ربي في كتاب, अल्लाह को मालूम है उनको कहां देना है, मसला खत्म। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका जवाब दिए बगैर पूछा कि कहो तुम कहने क्या आए, ये बात रखो कि बाप दादा क्या थे, ये कैसे थे, तुम आए किस मकसद से हो वो बताओ। उसने कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम हमारे बहुत प्यारे थे, तुम्हारे लिए हमारे बहुत जज्बात थे, हम पलकें बिछाते थे, तुम्हें सादिक कहा, अमीन कहा, तुम्हें मोहब्बत करते थे हम, और तुम बहुत सच्चे अमानतदार थे, अगर तुम पर यह मामला किसी आसेब या जिन की वजह से है तो हम पैसा खर्चा करके आपको मदद करते हैं और आपके जिन को भगाते हैं। वो समझ रहा था अल्लाह के रसूल पे जिन आया हो जिस वास्ते ये कुरान पढ़ते, तो अल्लाह के रसूल को बोल रहा था कि देखो अगर ऐसा कुछ मसला है तो हम उसका ट्रीटमेंट करते हैं, अगर ऐसा नहीं है कोई दूसरी ख्वाहिश है तुम्हारी इसकी वजह से इस दावत की वो भी पूरा कर देते हैं, अगर ये मामला भी नहीं है किसी खूबसूरत लड़की से शादी करना है वो भी हम करा देते हैं, यानी कोई बड़ा खानदान से ताल्लुकात कायम होना है वो भी हम करा देते, नहीं मालदार बनना है तो ऐसा करते हैं कि तमाम लोगों से हम चंदा इकट्ठा करके तुम्हारी मिल्कियत में देते हैं कि मक्के के सबसे बड़े मालदार आप ही होंगे, हम बना देते हैं, आप इस दावत को छोड़ दें, एक अल्लाह कहना छोड़ दें। नहीं तो आखिरी में कहा कि अगर आप इस दावत की वजह से बादशाहत हासिल करना चाहते हैं तो हम अभी आपको बादशाह बना देते हैं हम सबका, आप बादशाह बन जाए और हम आपके रियाया बन जाएंगे, लेकिन शर्त यह है कि इस दावत को छोड़ दें। इनसे कह रहा है, इनसे कह रहा है, हाँ हाँ जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इतनी बातें किया है, जब बात वो मुकम्मल कर दिया ना, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुमने जितनी बातें की मैंने सुना, कहा कि हाँ हाँ सुना, तो कहा कि अब मैं भी कुछ बोलूंगा इजाजत है, उसने कहा कि हाँ जरूर इजाजत है, हक है, इंसाफ बनता है, जब मैंने की है तो आपने सुना, अब आप करेंगे तो मैं सुनूंगा। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके जवाब में एक लफ्ज भी नहीं कहा बल्कि शुरू किया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हामीम तंजीलुम मिनर्रहमानिर्रहीम किताबुन फुस्सिलत आयातुहु, वहां से सूरह फुस्सिलत शुरू हुई। अब वो दंग बैठा हुआ है, हरकत भी नहीं हो रही है उसके अंदर, किताब फुस्सिलत आयातुहु कुरआनन अरबियन लिकौमी यअमलून बशीरन वनज़ीरा फअअरद अक्थरुहुम फहुम ला यस्मऊन वक़ालू क़ुलूबुना फी अकिन्नतिन मिम्मा तदउना इलैह वफी आज़ानिना वक़्रुन वमिन बैनिना वबैनिका हिजाबुन फअमल इन्ना आमिलून क़ुल इन्नमा अना बशरुन मिस्लुकुम यूहा। ऐसे देख रहा है कि मुझ पर क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, यहां तक कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 13वीं और 14वीं आयत पे पहुंचे, फइन आरदु, अगर तुम इस दावत से इराज करोगे, पलटोगे, न मानोगे, फकुल अंजरतुकुम साइकतम मिस्ल साइकति आदिम व समूद, कि फिर तो तुम्हारे साथ भी बिजली का वो कड़का आएगा, बिजली का वो अजाब आएगा जो समूद पर आया था। तो उदबा आगे बढ़ के अल्लाह के रसूल के मुंह पे हाथ रख दिया, कहा कि बस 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 आप बद्दुआ ना करें,
में आपकी बद्दुआ हम आपको लग जाती है। यह है कुरान की तासीर। ये काफिर समझ रहा था कि कुरान की बात हक है और वो कर रहे थे। जब अजाब का मरहला आया और अल्लाह के रसूल ने पढ़ा कि फइन आरदो फकुल अंजरतुकुम सायकतम मिस्ल सायकत आद व समूद, तो वो हाथ बढ़ा के रख दिया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पेशानी मुबारक पर, और कहा कि ना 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 ना, आप गुस्सा ना करें और आपके आयात ऐसे हैं कि हम पर क्या है पहाड़ की तरह पड़ रहे हैं, कहीं ये चीज हम पर आयद ना हो जाए, आप बस करें। फिर वहां से उठा निकल के चला गया। वो जैसे कौम में पहुंचा, कौम ने कहा कि उदबा जो चेहरे को लेके गया था वो चेहरे को लेके नहीं आया है, क्या उसका जादू तुम पर भी चल गया है? उसने कहा कि लोगों सुनो, ये जादू नहीं है, मैं अच्छी तरह जादू को जानता हूं, ये तो एक कुछ अलग ही किताब है, और मेरी बात सुनो तो इस किताब को मान लो, वरना याद रखो तुम न मानोगे तो अल्लाह उन्हें जरूर बेजरूर किसी न किसी मरहले में गालिब करेगा और तुम एक दिन गुलाम होगे। मुसलमान नहीं सुना, ये काफिर सुना है। असर देखो कैसे, यह है तासीर। यही वो तासीर थी जिसके वास्ते अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने कुरान को सुना तो अपनी जिंदगी का मकसद कुरान बना लिया। उसके पढ़ने में उनकी हलावत ऐसी थी, याद रखो हमारे अच्छे से अच्छे खाने में भी हमको वो मजा ना मिलेगा जो तिलावत और कुरान पढ़ने पे असहाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिलता था। जंग के लिए जा रहे थे, रात का पड़ाव था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि आज रात हम यहां गुजारेंगे, चट्टील मैदान। बिल्कुल कहा कि कौन आज रात पहरा देगा? हजरत अम्मार बिन यासिर उठे, कहा कि अल्लाह के रसूल मैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि कोई और, क्योंकि कम से कम पूरी रात देखने के लिए तो दो आदमी चाहिए। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि कोई और। फिर अब्बाद बिन बिशर एक और सहाबी उठे, उन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल मैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि देखो, तुम्हारे पहरेदारी पे तमाम लश्कर इत्मीनान से सोएगा, इस वास्ते निगरानी बराबर के रखना, तुम गलती ना होने पाए। सहाबा ने कहा कि हाँ अल्लाह के रसूल, हम अपनी निगरानी अपनी जिम्मेदारी पूरी करेंगे। फिर लश्कर सो गया और ये दो लोग इकट्ठा हो गए, अम्मार बिन यासिर अब्बाद बिन बिशर। बिल्कुल सुहाना मौसम, चांदनी रात, ठंडी ठंडी हवाएं और बेहतरीन मनाजिर, पहाड़ी सिलसिले अतराफ व अकनाफ के, और उसमें रात का समा, ऐसे तफरीही माहौल और कुदरती माहौल में इंसान को क्या सोचता है, गाने गाएं, पॉप म्यूजिक डालो, नाचो कूदो, शराब कबाब में मस्त हो जाओ, यही तो हमारी तफरी है ना जी। हाँ, मूवीज देखो, कोई नंगी फिल्में देखो, हाँ यही तो तफरी है हमारी असल। हमने कुरान पढ़ाई का मजा चक्का ही क्या कि हम कुरान की तरफ रागिब हों? हम तो कुरान को इबादत कहाँ समझते, मशक्कत समझते हैं। ये वो सहाबा थे जो कुरान को अपने दिल में बसा चुके थे, उनकी तफरी भी कुरान थी। अब्बाद बिन बिशर और अम्मार बिन यासिर दोनों बातें कर रहे हैं। ये कह रहे हैं कि देखो, हम पूरी रात दोनों जागने से बेहतर ये है कि हम आधी आधी रात बांट लें। तो अब्बाद बिन बिशर ने कहा कि बिल्कुल जरूर बांट लेंगे हम ऐसे ही। तो ऐसे करो कि पहले आधी रात में कौन और बाद के आधी रात में कौन। तो हजरत अब्बाद बिन बिशर ने कहा अम्मार बिन यासिर से कि आप बाद वाली उठा लीजिए, पहले आधी रात मैं देख लेता हूँ, जब आधी रात खत्म हो जाएगी मैं आपको उठा देता हूँ, आप आखिरी की आधी रात देख लीजिए और उसके बाद हम इस तरह पूरी रात मुकम्मल करेंगे। तो हजरत अम्मार कहते हैं कि कोई भी मसला हो, कुछ भी क्या है मामला देखे, कोई भी नाजुक तरीन मरहला देखे, कोई दुश्मन की आहट महसूस करे, आप जरूर मुझे इतला कीजिए। ये कह के वो दरअसल लेट जाते हैं, सो जाते हैं। अब अकेले अब्बाद बिन बिशर रहते हैं। समा बड़ा खूबसूरत है, नेचुरल सीनरीज इधर उधर, बेहतरीन समा।
हज़रत अब्बाद बिन बिशर को याद होता है, अरे ऐसे मौके पर तो कुरान पढ़ेंगे, तहज्जुद पढ़ेंगे, उठ के खड़े होंगे तो क्या मज़ा आएगा। वो हाथ बांध लेते हैं, लंबी सूरत सोच के शुरू करते हैं सूरह कहफ, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अंज़ल अला अब्दिहिल किताब वलम यजअल लहू इवजा قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر। पढ़ते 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 ऐसे लग रहा है कि वो दुनिया से कोई ताल्लुक ही नहीं है उस वक्त, अल्लाह से हम कलाम ऐसे हो रहे हैं गोया कि क्या है जो मनाजिर उसमें दिख रहे हैं वो बिलमुशाफहा वो अपनी आंखों से देख रहे हैं, यहाँ तक कि दूर से दुश्मन देखता है कि कोई स्टैचू है या इंसान है, यानी कोई हरकत नहीं हो रही है। दुश्मन की नजर पड़ गई उस काफिले पर, काफिला तो नजर नहीं आया लेकिन अब्बाद बिन बिशर खड़े हुए थे तो वो दुश्मन का जो आदमी पहले देखा था उसने सोचा कि ये क्या साया है या कोई पत्थर है या कोई इंसान है। बहुत देर तक देखता रहा, हरकत कोई नहीं हो रही है लेकिन ऐसा लग रहा है कि कोई इंसान खड़ा हुआ है, तो उसके मन में आया कि कोई दुश्मन का आदमी तो नहीं होगा, हम क्यों ना टेस्ट करके देख ले। तो उसने कमान से तीर निकाली, तीर चढ़ाया और बाजू का निशान